કેમ છો મિત્રો વિદ્યાશાળા યુટ્યુબ ચેનલ પર આપનું સ્વાગત છે મિત્રો આ વિડીયોમાં આપણે ધોરણ પાંચના હિન્દી વિષયના જે દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસનું મોસ્ટ આઈએમપી પ્રશ્નપત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનનો અભ્યાસ કરીશું ધોરણ પાંચના જે દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસના દરેક વિષયના આઈએમપી પ્રશ્નપત્રના વિડીયો અને પીડીએફ માટેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપેલ છે તો ચાલો આપણે શરૂ કરીએ ધોરણ પાંચ जन हिंदी विषय द्वितीय सत्र अंत परीक्षा मोस्ट आईएमपी पेपर प्रश्न एक सही वाक्यांश चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए जमना गुण पांच नंबर एक सूरज के किरणों से खाल जगह सीखो जगना और जगाना नंबर बे दीपक से खाल जगह सीखो अंधेरा हरना नंबर तर पृथ्वी से खाली जगह सीखो सच्ची सेवा करना नंबर चार जलधारा से खाली जगह सीखो आगे बढ़ना નંબર શીખો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણ થી આઠની જે દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષા બે હજાર પચીસ માટે ખાસ ઉપયોગી મોસ્ટ એમ્પી બ્લુ પ્રિન્ટ મુજબની અહીં તમને માહિતી આપી દીધેલી છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए गुण आठ नंबर एक लड़के ने असरफिया कहाँ रखी थी लड़के ने असरफिया अपने सदरी के अस्तर में रखी थी नंबर बे हम पानी का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं हम पानी का उपयोग पीने में नहाने में रसोई बनाने में कपड़े धोने में खेतों की सिंचाई में और कारखानों में करते हैं नंबर तर हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं हम महान काम करके आगे बढ़ सकते हैं नंबर चार हमारे देश का भविष्य कौन है हमारे देश का भविष्य छोटे बच्चे हैं प्रश्न तरण नीचे दिए गए चित्र का वर्णन पांच वाक्य में लिखिए जमना गुण पाँच जो यह सब्जी मंडी का चित्र है सब्जी मंडी में सब्जी की दुकाने लगी हुई है दुकानों पर ग्राहक खड़े है एक दुकान की सब्जी बिकी नहीं है वह ग्राहक की राह देख रहा है दूसरे दुकानदार के पास एक लड़की सब्जी खरीद रही है दूसरे दुकान के पास एक लड़की सब्जी खरीद रही है एक ठेले वाला भी दिखाई दे रहा है वह सब्जी बेच रहा है ठेले वाला ग्राहक स्त्रियों को बैंगन दिखा रहा है। स्त्री के पास एक बच्चा भी खड़ा है जमीन पर कपड़ा बिछा कर दो स्त्रियाँ सब्जियां बेच रही हैं। प्रश्न नंबर चार हिंदी का गुजराती में अनुवाद करके लिखिए जमुना गुण पांच नंबर एक એક જંગલ થા એક જંગલ હતું નંબર ખરગોશ ઘાસ ખાતા હે સસલું ઘાસ ખાય છે નંબર હાથી ને પાણી પસંદ હાથીને પાણી ખૂબ જ ગમે છે નંબર ચાર પૂર્ણમાસિકા ચાંદ નીકળા પૂનમનો ચાંદ નીકળ્યો નંબર પાંચ ખરગોશ કા બિલ જમીન મેં થા સસલાનું ઘર જમીનમાં હતું प्रश्न पांच निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए जमना गुण बे नंबर एक बादल कमी पानी खेत तो जवाब अवश्य कमी खेत पानी बादल नंबर बे खुश मिट्टी कुदाल तालाब तो जवाब अवश्य कुदाल खुश तालाब मिट्टी प्रश्न छ नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग करके लिखिए जमना गुण बे नंबर एक कोमल तो मेरी उंगलियाँ कोमल है नंबर बे अच्छा मेरी माँ बहुत अच्छी है नंबर त्र सफेद बतक सफेद रंग का है प्रश्न सात असमानार्थी शब्द देखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए किन्हीं दो जमुना गुण बे नंबर एक धरती धरा जमीन हम धरा पर रहते हैं नंबर बे शीश मस्तक वड़ील के सामने मस्तक चुकाना पड़ता है नंबर त्रन पहाड़ पर्वत पर्वत पर बड़े बड़े प्राणी हैं। अगर प्रश्न जो ये ब विरोधी शब्द देखकर उसका वाक्य में प्रयोग करके लिखिए दो नंबर एक ऊपर नीचे मेरे घर के नीचे एक दुकान है नंबर बे शुरुआत अंत कहानी का अंत भयानक था नंबर त्रन शहर गांव गांव में शुद्ध हवा होती है प्रश्न आठ निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए कि की नहीं दो जमुना गुण चार नंबर एक मुँह में पानी आना खाने की इच्छा होना जलेबी की बात सुनते ही तनिष् के मुँह में पानी आ गया नंबर बे बात तो बात काटना बीच में बोल उठना माँ बेटे की बातचीत चल रही थी कि वह बहन ने बात काटते हुए कहा नंबर बोलना कर बोलना कठोरता से पिताजी बोले तो नौकर ने चोरी कबूल कर ली प्रश्न न उचित जोड़ मिलाइए जमना गुण पांच जो ये नंबर एक से आगे रास्ता संकरा है नंबर बे वर्तुराकार रास्ता नंबर त्र ठहरीए નંબર ચાર સાયકિલ નિષેધ નંબર પાંચ પ્રવેશ નિષેધ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા પ્રશ્નપત્રના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોની જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે